नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको कुछ इंटरेस्टिंग और शानदार खिलौने दिखाने वाले हैं। आइए दोस्तों, देखते हैं हमें इस जंगल में क्या मिलता है। वाह दोस्तों, ये क्या पड़ा हुआ है? ओ नो, ये क्या? रोबो कार। देखिए दोस्तों, कितनी प्यारी रोबो कार है दोस्तों। बहुत सुंदर रोबो कार है ये। करते हैं और खिलौने ढूंढते हैं। आइए, ये क्या हमें मिला है? वाह, डायनासोर। देखिए कितना प्यारा डायनासोर है। और भी खिलौने हम ढूंढने वाले हैं। यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिलता है। वाह, रोबो। कितना प्यारा रोबोट है दोस्तों। देखिए बहुत ही सुंदर रोबोट लग रहा है। से देखते हैं क्या मिलेगा। ये क्या है दोस्तों? ओ नो, चिड़िया। वाह, कितनी प्यारी चिड़िया है दोस्तों। आइए दोस्तों, और भी हमें खिलौने ढूंढने हैं। देखते हैं ढूंढने से हमें क्या यहाँ पर मिलने वाला है। वाह, ये क्या है? वाह दोस्तों, कितना प्यारा गुड्डा है ये, ढोलक बजाता हुआ। देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है। चलिए दोस्तों, हम देखते हैं यहाँ पर हमें और भी क्या खिलौने मिलने वाले हैं। ये क्या पड़ा हुआ है दोस्तों? निकाल कैसे देखते हैं। वाह, ट्रेन। वाह दोस्तों, कितनी प्यारी ट्रेन है। खिलौने ढूंढते हैं हमें, देखते हैं यहाँ पर क्या मिलता है। ये क्या है दोस्तों? ओ नो, छिपकली। वाह, कितनी प्यारी छिपकली है दोस्तों। खिलौने ढूंढते हैं हमें, यहाँ पर देखते हैं क्या मिलता है। ये क्या पड़ा हुआ है? वाह, हाथी। वाह, कितना प्यारा हाथी है दोस्तों। देखिए बहुत ही सुंदर हाथी। यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिलता है ढूंढने से। ये क्या पड़ा हुआ है? वाह, ये क्या है? साइकिल। बहुत ही सुंदर साइकिल है दोस्तों। देखिए आगे डोलची लगी हुई है, इसमें हम कुछ भी अपना सामान रख के मार्केट से ला सकते हैं। स्कूल जाते हैं तो इसमें हम अपनी किताबें रख सकते हैं। हम ढूंढने वाले हैं, यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिल रहा है। ये क्या पड़ा हुआ है दोस्तों? वाह, खरगोश। वाह दोस्तों, कितना सुपर खरगोश है। हम ढूंढ रहे हैं यहाँ पर क्या मिलने वाला है, देखते हैं। ये क्या है? ऊंट। वाह, कितना प्यारा ऊंट है दोस्तों। देखिए इस पे एक सवारी भी बैठी हुई है, बहुत प्यारी सवारी। खिलौने ढूंढने वाले हैं, यहाँ पर देखते हैं क्या मिलता है। ये क्या पड़ा हुआ है? वाह, गधा। हनुमान जी का गधा। ये देखिए बहुत प्यारा सा गधा है। वाले हम इस जंगल में आज हमें देखते हैं कौन कौन से और भी अच्छे बेहतर खिलौने मिलते हैं। ये क्या पड़ा हुआ है? वाह, शेप। कितनी प्यारी शेप है दोस्तों। देखिए बहुत ही सुंदर शेप है। देखिए दोस्तों, इतने सारे खिलौने हमें ढूंढने से मिले हैं और इससे बनाया गया ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस करें ताकि आने वाले और भी अच्छे वीडियो आपको देखने को मिले। धन्यवाद।